दोस्तों आज सुबह सुबह हमारे बजीज को देखने के लिए आते हैं और देखते हैं सबसे पहले इसका दाना को निकाल के और देखते हैं इसके अंदर कितना सारा छिलका भरा है। और ये जो पानी है पानी को भी निकालते हैं और इसका पानी बहुत ही गंदा हो गया। तो सबसे पहले इसका पानी को हम फेंक देते हैं और इसके लिए फ्रेश पानी दे देते हैं। और देने के बाद सबसे पहले इसको अंदर में दे देते हैं और बाकी जो अभी दाना है ये दाना ख़त्म होने वाला है। और हम लोग के पास जितना भी दाना था ये पूरा पूरी ख़त्म हो गया और अब बचा है बाकी इतना सारा ही दाना। तो सबसे पहले थोड़ा सा हम साफ़ सुथरा कर देते हैं और इसको अंदर में दे देते हैं और देखते हैं कि हम लोग के एक बजीज जो है ये खाने के लिए आ जाता है और बाकी दूसरा बजीज जो है ये साइड में खड़ा है। और इसके लिए जल्द से जल्द दाना लाना पड़ेगा, नहीं तो ये काफ़ी ज़्यादा शोर करते रहता है और घर का दाना क्या क्या खाता है मुझे इतना आइडिया नहीं है। तो मेरे को जल्द से जल्द मार्केट से इसका दाना लेकर आना पड़ेगा।